आज हम लेके आए हैं स्मार्ट पावर बैंक विद डिजिटल स्क्रीन एंड ईयरबड्स। इसमें आपको एक बहुत ही बढ़िया एलईडी डिस्प्ले मिल जाती है जिसे आप स्मार्टफोन की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ ही बहुत शानदार ईयरबड्स के साथ मिलता है। वजन में काफी हल्का और बिल्ड क्वालिटी के तो कुछ कहने ही नहीं, और 8000 mAh के साथ लंबे समय तक चलने वाला। अपने डिजिटल लाइफस्टाइल को और भी स्मार्ट बनाएं पावर बैंक के साथ। अगर आप